आज अगर वक्त बुरा है तो दुनिया को हंसने दो। कल जब तुम अपनी कहानी सुनाओगे तो लोगों ने क्या क्या कहा है ये कैसे बताओगे। इसलिए थोड़ा सा सब्र रखो और बेहिसाब मेहनत करो। कल जब अच्छा वक्त आएगा ना, ये दुनिया तुम पर हंसते हंसते तुम्हारे साथ हंसने का मौका ढूंढने लगेगी। तब तुम इस दुनिया पर हंसना, मगर आज के वक्त को हमेशा याद रखना।